Good morning, children. So we are doing the revisions, and we are doing the revisions of the chapter 4. We have successfully done the revisions of the three chapter 1, chapter 2 and chapter 3. Now in the chapter 1 is the variation in psychological attribute we had done. Chapter 2 we had done self and personality, and chapter 3 we had done meeting life challenges. Now we are studying the chapter 4, psychological disorder, in which we have discussed so many topics. We discussed what is abnormality. We discussed what are the evolution of abnormal behavior, historical background of abnormality. We discussed what are the major psychological disorders. The first one we discussed the anxiety. Then we discuss the somatoform and dissociative. Today we are going to study about the mood disorder. Mood disorder is one of the psychotic disorder. Here the person complains of the mood swings. Mood swings hote hain, and it is also are of three kinds. Teen tarike ke mood disorders hote hain. First one is the major depressive disorder. Second one is the mania, and third is the bipolar. First one is the major depressive, second is the mania, and third is the bipolar. Major depressive is related to the depression. डिप्रेसिव अटैक्स रहते हैं इसमें. लाइक पर्सन ऑलवेज बी सैड, डिप्रेस्ड, डजंट वांट टू इंटरैक्ट विद एनी पीपल, वांट टू बी आइसोलेटेड, वांट टू बी अलोन, रिपीटेटिव थॉट्स आर कमिंग, मे बी समटाइम रिपीटेटिव एक्शंस ऑल्सो दे विल डू. So these are some of the symptoms of the depression. Mania, manic attacks like euphoric feeling, means feeling of happiness. Euphoric feeling, they are always very happy. Means whatever the situation, they are happy. Means if the situation is sad also, like any kind of adverse situation also, they are seem to be in a euphoria. Third is the bipolar disorder, which is a combination of both the disorders. It is a combination of depressive and manic attacks. Depressive or manic attack ka कॉम्बिनेशन है बाइपोलर. यहाँ पे पेशेंट को डिप्रेसिव अटैक्स भी आते हैं, मैनिक अटैक्स भी आते हैं. सो इट इज नोन एज बाइपोलर डिसऑर्डर. सो दिस इज ऑल द टॉपिक कम अंडर द मूड डिसऑर्डर. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट डिसऑर्डर विच इज द सिज़ोफ्रेनिया. Schizophrenia again is a psychotic disorder. It is a very severe disorder, very difficult to treat, and it takes very long time to treat. Schizophrenia. If we talk about, there are some symptoms of schizophrenia. So its symptom is divided into three parts. Positive symptom, negative, and psychomotor. Symptom of schizophrenia is divided into positive symptom, negative symptom, and psychomotor symptom.
पॉजिटिव सिम्टम्स सिज़ोफ्रेनिया मीन्स इसमें हर एक चीज इंक्रीज होता है, ज्यादा होता है पर्सन में, एक्स्ट्रा एक्सेसिव. एंड नेगेटिव में ये वो होता है जिसमें हर चीज की कमी होती है, डेफिसिट कम होता है. साइकोमोटर सिम्टम वो सिम्टम होते हैं सिज़ोफ्रेनिया के विच इज रिलेटेड टू द मूवमेंट्स ऑफ द बॉडी पार्ट्स और द एक्शंस, दैट इज सिज़ोफ्रेनिया. Positive, let us discuss about the positive symptom. What are the things which come under the positive symptoms of schizophrenia? जिसमें हर एक चीज की एक्सेस होती है, कोई भी चीज हो उसकी एक्सेस होती है. इसमें आते हैं फर्स्ट इज द डिल्यूजन, सेकेंड इज हेलुसिनेशन, थर्ड इज फॉर्मल थॉट डिसऑर्डर, सो व्हाट इज डिल्यूजन? डिल्यूजन मीन्स फॉल्स बिलीफ. डिल्यूजन्स होते हैं सिज़ोफ्रेनिक, हेलुसिनेट करते हैं, उनको वो चीज़ें दिखाई देती हैं, वो आवाज़ें सुनाई देती हैं जो एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं करती हैं. उनको वो चीज़ें दिखती हैं, उनको वो आवाज़ें सुनाई देती हैं विच डजेंट एग्जिस्ट एट ऑल, इट इज ऑल इन देयर माइंड. डिल्यूजन में फॉल्स बिलीफ होते हैं एंड हेलुसिनेशन में फॉल्स परसेप्शन होते हैं. दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन डिल्यूजन एंड हेलुसिनेशन. इसमें फॉल्स बिलीव होते हैं, यानी विच इज ऑल इन कॉग्निशन, विच इज ऑल इन थॉट, गलत चीजें सोचते हैं, और इसमें परसेप्शन फॉल्स होता है. इन दिस द परसेप्शन इज फॉल्स, फॉल्स बिलीव एंड फॉल्स परसेप्शन. Children, which I was writing on the board, it is for the notes of you all. Delusions भी बहुत तरीके के होते हैं. Let us discuss what are the types of delusion. First, delusion of persecution, delusion of persecution. उनको लगता है कि कोई उनके ऊपर निगरानी देख रहा है. They think that they are spied on. Means persecuted होते हैं. उनको लगता है कि कोई उनको है जो उनके ऊपर निगरानी कर रहा है या उनके ऊपर नजर रख रहा है. तो that is delusion of persecution. Next, delusion of grandeur. ग्रैंडियर में उनको लगता है कि उनके पास कोई सुपर नेचुरल पावर है. दे फील दैट दे हैव, दे बिकम स्पाइडरमैन एंड दे हैव द सुपर नेचुरल पावर. ग्रैंडियर. डिल्यूजन ऑफ रेफरेंस, दिस इज अनदर डिल्यूजन. एंड लास्ट इज डिल्यूजन ऑफ कंट्रोल, वेयर दे थिंक दैट देयर थॉट्स आर कंट्रोल्ड बाय अदर. उनको लगता है कि उनके थॉट्स वो कंट्रोल नहीं कर रहे हैं, कोई और उनके थॉट्स को कंट्रोल कर रहा है. ये सिज़ोफ्रेनिक पेशेंट्स के फॉल्स बिलीफ होते हैं. उनको ये लगता है कि उनके थॉट्स को कोई और कंट्रोल कर रहा है. जो सोच रहे हैं वो खुद नहीं सोच रहे हैं, कोई और उनसे वो करवा रहा है. तो ये उनकी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है. दे आर सफरिंग फ्रॉम द डिल्यूजन. There is a difference between illusion and delusion. Delusion word आया तो मुझे ये हुआ कि आपको ये भी clearly बता दूँ. There is a difference between illusion and delusion. What is the difference?
Illusion happen to normal people, but delusion doesn't happen to normal people. It happens to abnormal people who are away from normal, who are not normal. So delusion happen to them. Illusion means होता है misperception. आप misperceive कर देते हो. कभी कभी आपको लगता है जैसे कोई चीज दूर में है, या कभी कभी कोई चीज होता है साइकोलॉजिकली ध्यान से उतर जाती है, मिसपरसीव हो जाती है, तो डेट इज इल्यूजन, एक भ्रम होता है. डिल्यूजन क्या होता है? फॉल्स बिलीफ होती है, वो हम लोग गलत चीजें सोच लेते हैं. ठीक है, और इल्यूजन मिसपरसेप्शन होता है, बट हैलुसिनेशन जो होता है वो फॉल्स परसेप्शन होता है, गलत. रस्सी रखी रहेगी, इफ देयर इज अ रोप द पेशेंट फील दैट इट इज अ स्नेक एंड दे रियली फील इट एंड दे अफ्रेड ऑफ इट एंड दे वांट टू रन अवे फ्रॉम देयर, वो वहां से भागने की का प्रयास करेंगे, कोशिश करेंगे. दैट इज फॉल्स परसेप्शन, नॉट मिसपरसेप्शन. मिसपरसेप्शन में क्या होगा, आपको एक बार तो लग सकता है कि हाँ वो जो रस्सी पड़ी हुई है वो एक बार तो आपको साफ लग सकती है, बट वेन यू टच इट यू लाइक, या वेन यू गो क्लोज टू डैट वन, या फिर थोड़ी देर बाद आपको फिर से वो मतलब यू सीम डैट पर्टिकुलर थिंग इन अ नॉर्मल वे, बट दिस नॉट हैपन टू दी हेलुसिनेशन. The fear of that one, they have an afraid, वो डरते हैं, तो false perception होता है. So I hope children you understood the difference between delusion and illusion. So these are the types of delusion which we have discussed here: persecution, grandeur, reference, control. Now coming to the hallucination part. Hallucination also has some types. So let us discuss what are the types of hallucination and what is hallucination. We already understand that hallucination means false perception. गलत perceive करते हैं, जो चीजें नहीं हैं वो हमें दिखेंगी कि वो हैं, जो चीजें नहीं हैं वो हमें दिखेंगी, हाँ वो हमें सुनाई देंगी, तो that is false perception. Hallucination also are of many kind. First, visual hallucination. Visual mein the person seem to be but it is not present. Like if you have seen the movie Munna Bhai MBBS, Sanjay Dutt movie it is, and the second part which is based on Mahatma Gandhi, and you see that he is seeing the Mahatma Gandhi. So yeah, that is one of the case of hallucination. वो हेलुसिनेट कर रहा था, ऑल्दो ही इज नॉट एबनॉर्मल, एबनॉर्मल नहीं था वो, बट समवेयर ही इज हेलुसिनेटिंग, ही वाज सीइंग दोज थिंग्स व्हिच आर नॉट प्रेजेंट, एवरीथिंग वाज इन द माइंड. सी जितने भी डिसऑर्डर्स होते हैं बच्चों, सब कुछ उस पेशेंट्स के माइंड में होता है, बाहर में कुछ भी नहीं होता. नथिंग इज आउटसाइड, एवरीथिंग इज इंटरनल. विजुअल होते हैं, ऑडिटरी होते हैं, सुनाई देती हैं, आवाजें सुनाई देती हैं. ठीक है, टैक्टाइल होते हैं, फील होता है. ठीक है, जैसे कुछ बॉडी में कुछ रेंग रहा है, समथिंग इज मूविंग. ऑल्फैक्टरी होता है, स्मेल आती है, अजीब सी स्मेल आएगी उनको. गस्टेटरी हेलुसिनेशन भी होता है. So these are the types of hallucination: visual, auditory, tactile, olfactory, gustatory. Okay, but main important are the visual and the auditory. Visual or auditory ke cases ज़्यादा देखने को मिलते हैं. The cases are more in this type of hallucination. उनको आवाज़ें लगेंगी, कोई उनको बुला रहा है. वो बार बार पेशेंट्स कहेंगे मुझे मुझे कोई बुला रहा है, मुझे जाना चाहिए, मुझे कोई बुला रहा है, जबकि कोई नहीं बुला रहा होता. All things are in the patient's mind. So these are hallucinations. So delusion, hallucination are the positive symptom of schizophrenia. Schizophrenia के positive symptom यानी हर एक चीज इसमें ज्यादा है.
कमी नहीं है कोई चीज़। कमिंग टू द नेगेटिव सिम्टम ऑफ सिज़ोफ्रेनिया, नेगेटिव सिम्टम्स ऑफ सिज़ोफ्रेनिया, इसमें अलोडिया आता है, अवोल्यूशन होता है, ठीक है, अलोडिया, अवोल्यूशन, फ्लैट इफेक्ट, ब्लंटेड इफेक्ट, ओके, दीज आर द थिंग्स आर फाउंड इन द नेगेटिव सिज़ोफ्रेनिया, नेगेटिव सिम्टम्स ऑफ सिज़ोफ्रेनिया। हर एक चीज़ की कमी होती है। अलोडिया में पावर्टी ऑफ स्पीच, बहुत कम बोलते हैं, या अनएबल टू स्लीप प्रॉपरली, जैसे होता है ना स्टैमर करना या रुक रुक के बोलना या किसी भी तरह का स्पीच प्रॉब्लम, एलोडिया। एवोल्यूशन इज ऑल्सो सिमिलर टू डैट वन। फ्लैट में कुछ बोलेंगे ही नहीं, बहुत घंटों तक चुपचाप है, फ्लैट इफेक्ट। ब्लंटेड इफेक्ट इज ऑल्सो द सेम। So these are some of the negative symptoms of schizophrenia. Now let us discuss about the psychomotor symptom of schizophrenia. Psychomotor symptoms जो होते हैं schizophrenia के, they are known as catatonic. Catatonic symptoms उन्हें बोला जाता है। Psychomotor इसके लिए word है catatonic. कैटाटोनिक इसमें भी बहुत तरीके से आते हैं, लाइक कैटाटोनिक स्टूपर, कैटाटोनिक रिजिडिटी, ठीक है, कैटाटोनिक स्टूपर, कैटाटोनिक रिजिडिटी, ओके। इसमें क्या होता है, साइकोमोटर सिम्टम है तो समथिंग विच इज रिलेटेड टू द मूवमेंट, मोटर, ओके, मोटर प्रॉब्लम है। स्टूपर और रिजिडिटी, स्टूपर में क्या होता है, अजीबो गरीब ऑकवर्ड पोजीशन में खड़े रहते हैं, अजीब से। रिजिडिटी मीन्स एक ही पोजीशन में खड़े रहेंगे, अगर ऐसे खड़े हैं तो घंटों तक ऐसे ही खड़े हैं किसी के सहारे, या अजीब सा कोई ऑकवर्ड पोजीशन। इफ यू, देर आर सो मेनी पिक्चर्स विच आर रिलेटेड टू द कैटाटोनिक डिसऑर्डर, कैटाटोनिक सिज़ोफ्रेनिक डिसऑर्डर, इट इज अगेन अ वेरी सीवियर सिम्टम, बहुत सीवियर सिम्टम है सिज़ोफ्रेनिया, रिलेटेड टू द मूवमेंट। चलेंगे भी तो बहुत से ऐसे हैं, बहुत स्लो, बहुत स्लो, जैसे कल तक पहुंच पाएंगे या पता नहीं कब, या फिर बहुत एक ही मूवमेंट में बहुत देर तक खड़े हैं, या कोई बिजार सा ऑकवर्ड पोजिशंस में खड़े हैं। सो दीज आर द थिंग्स, कैटाटोनिक स्टूपर, कैटाटोनिक रिजिडिटी। So here we completed the topic of our schizophrenia disorder. So today we discuss about the mood disorder and the schizophrenia disorder. Next, move toward the eating disorder. There are three types of eating disorder have been found. First, anorexia nervosa. This you already studied in the class 11. आपने class 11 में भी पढ़ा होगा human development में. Anorexia, bulimia, binge eating. Binge eating का मतलब होता है out of control eating. आउट ऑफ कंट्रोल, बिना कोई कंट्रोल ही नहीं है खाने पे, कुछ भी जो मिल रहा है खाया जा रहा है, खाया जा रहा है, खाया जा रहा है, नो कंट्रोल, एंड दैट विल लीड टू वॉमिटिंग एंड सेवरल काइंड ऑफ डिजीज। एनोरेक्सिया नर्वोसा इज ऑल्सो एन ईटिंग डिसऑर्डर वेयर द पर्सन ईट लेस, कम खाते हैं, दे आर ऑन द डाइट एंड देन दे आर ससेप्टेबल टू मेनी डिजीज। They want to be a slim figure, or they are very conscious about their physical appearance.
So they suffer from the anorexia nervosa. This is one of the eating disorder. So children, we are discussing about the eating disorder. Bulimia, where they eat a lot and they vomit. So these are the problems. So this is about the eating disorder. There are three types of eating disorder found: anorexia, bulimia, and binge. Now I want to discuss with you the sleep disorder. What are the types of sleep disorders? दो तरह के स्लीप डिसऑर्डर पाए जाते हैं. वन इज नार्कोलेप्सी एंड सेकेंड इज इंसोमिया. नार्कोलेप्सी मीन्स मीन्स दे स्लीप अ लॉट. एंड इंसोमिया, आपने ये वर्ड सुना भी होगा, कई बार सुना होगा इंसोमनिक पेशेंट या इंसोमिया. ओके, दोज हु आर लाइक डिफिकल्टी इन स्लीपिंग, अनएबल टू स्लीप, सो ही नहीं पाते. दे लाइक अवेक एट द होल डे एंड द होल नाइट बिकॉज दे हैव अ स्लीपिंग डिसऑर्डर. दे हैव द स्लीपिंग प्रॉब्लम. दे आर अनएबल टू स्लीप. दे कैन दे स्लीप एनी टाइम. लाइक इफ दे आर वेरी डेंजरस ऑल्सो फॉर देमसेल्फ एज वेल एज फॉर अदर. दोज हु आर सफरिंग फ्रॉम नार्कोलेप्टिक्स जो होते हैं, जो लोग नार्कोलेप्टिक्स जो होते हैं, दे स्लीप एनी वेयर. लाइक दे आर ड्राइविंग अ कार एंड देन दे फेल अस्लीप. सो दे मे सफर फ्रॉम सो मेनी एक्सीडेंट्स एंड सो मेनी इंसिडेंट्स विच इज हार्मफुल फॉर देम. सो दिस इज ऑल अबाउट द स्लीप डिसऑर्डर. नाउ मूविंग टुवर्ड द कंडक्ट डिसऑर्डर. व्हाट आर द कंडक्ट डिसऑर्डर्स कम Behavioral or conduct disorder. Behavioral and conduct disorder. First one came the ADHD. Then came the SAD. Then came the pervasive development disorder. ADHD means attention deficit hyperactivity disorder. SAD means separation anxiety disorder. PDD means pervasive development disorder. Then conduct disorders also. These are the disorders which happen, which come under the behavioral and the development disorder. Let's discuss about these disorders. The first one is here, ADHD. These disorders which you are seeing here, these are mostly found in the children, in the child. बच्चों में ये देखा गया. ADHD problem is very common among the children. SAD also. ADHD का फुल फॉर्म होता है अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर. ये बच्चों में ज्यादातर पाया जाता है. एंड द चिल्ड्रेन आर हु आर सफरिंग फ्रॉम दिस डिसऑर्डर, दे हैव द डेफिसिट ऑफ अटेंशन, दे लैक अटेंशन. ओके, दे हैव डेफिसिट ऑफ अटेंशन एंड दे आर वेरी हाइपर एक्टिव. अटेंशन की उनमें कमी होती है. दे आर अनएबल टू कंसंट्रेट ऑन अ पर्टिकुलर प्लेस, ऑन अ पर्टिकुलर थिंग प्रॉपरली, एंड दे आर वेरी हाइपर एक्टिव. दे आर अनएबल टू सीट एट अ पर्टिकुलर प्लेस फॉर अ लॉन्ग टाइम. वो एक जगह भी नहीं बैठ सकते और उनकी डेफिसिट, अटेंशन की डेफिसिट भी होती है. लाइक आपने कुछ बच्चों को देखा होगा, लाइक वो इधर से उधर, उनका हैबिट होता है एक चेयर को इधर करना, टेबल को इधर करना, इधर उधर. मीन्स दे ऑलवेज डू द मूवमेंट. सेकेंडली,
they sometimes you find out some children always come to the teacher बार बार आएंगे उनके पास. दे वॉन्ट एन अटेंशन, दे आर वेरी अटेंशन सीकर. तो ऐसे बच्चों को हैंडल करने के लिए उनको इंगेज करना बहुत इम्पॉर्टेंट है. यू कैन असाइन देम द रेस्पॉन्सिबिलिटीज सो दैट दीज हाइपर एक्टिव चिल्ड्रेन की जो एनर्जीज है विल बी चैनलाइज इन टू गुड थिंग और इन अ गुड वे. सेकेंड इज द सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर. एसीडी मीन्स सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर. दिस इज ऑल्सो फाउंड अमंग द चिल्ड्रेन. दे हैव चिल्ड्रेन, सम ऑफ द चिल्ड्रेन हैव एन एंजाइटी ऑफ द सेपरेशन फ्रॉम देयर पेरेंट्स. जिसे लाइक इन द चाइल्डहुड डेज वेन दे आर गोइंग फ्रॉम होम टू द स्कूल तो वॉट हैपन, दे सेपरेटेड फ्रॉम देयर पेरेंट्स. ओके, तो सम चिल्ड्रेन डेवलप दैट एंजाइटी. लाइक दे हैव सम चिल्ड्रेन डेवलप दिस. वॉट आर द सिम्टम्स विच फाउंड इन दिस डिसऑर्डर इज दैट द चिल्ड्रेन फील दैट इन वेरी एक्सेसिव एंजाइटी वरी फ्रॉम बींग सेपरेटेड फ्रॉम देयर पेरेंट्स. सो दिस इज सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर. थर्ड वन इज द परवेसिव डेवलपमेंट डिसऑर्डर. दिस इज ऑल्सो रिलेटेड टू द कंडक्ट डिसऑर्डर. कंडक्ट डिसऑर्डर इज मेनली फोकस ऑन द एंटी सोशल बिहेवियर होता है, लाइक स्टीलिंग द थिंग्स और समथिंग रॉबरी, स्मॉल थेफ्ट. तो रिलेटेड टू एंटी सोशल बिहेवियर. सो दीज आर सम ऑफ द बिहेवियरल एंड डेवलपमेंटल डिसऑर्डर. Because these are the related to the development of the children, so these are known as the behavioral and developmental disorder. Now moving to the last disorder which we have discussed, I think we have discussed mostly all the disorder, and the last one which is left is the substance use disorder. Substance जो हम लोग use करते हैं, तो that sometimes also may convert into a disorder. वो डिसऑर्डर में कन्वर्ट हो जाता है. सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर. सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर. व्हेन वी टॉक अबाउट द सब्सटेंस यूज डिसऑर्डर, टू पॉइंट्स कम इन दिस. सब्सटेंस अब्यूज एंड सब्सटेंस डिपेंडेंस. Substance abuse and substance dependence. Abuse is something severe form, and it is chronic, but it is not so much severe. Substance dependent. Substance dependence means you are dependent on that particular substance. You can't live without it. आप उसके बिना नहीं रह सकते हो. बट सब्सटेंस अब्यूज मीन्स यू बिकम एडिक्टेड. आप एडिक्ट हो चुके हो, आप अब्यूज हो चुके हो, आप एडिक्टेड हो. यू आर दैट बिकम योर हैबिट. सब्सटेंस डिपेंडेंस में भी डिपेंडेंट ऑन सब्सटेंस, इसमें कुछ दो चीजें भी आती हैं, कुछ सिम्टम्स आते हैं सब्सटेंस डिपेंडेंस में. सिचुएशन एक होता है विड्रॉल. So, what I am saying, in substance dependence, two things come, withdrawal symptom and tolerance symptom. Withdrawal symptom आता है और tolerance symptom आता है. Tolerance or withdrawal symptom, withdrawal symptom means जैसे आप substance dependent हो, you can't live without it. तो substance dependence होने की वजह से जब आप उसको छोड़ते हो तो कुछ withdrawal symptoms आपकी body show करती है. लाइक हेडेक होगा, वॉमिटिंग लगेगी, नौशिया की फीलिंग लगेगी, और अनइजीनेस लगेगा, घबराहट होगी. मीन सो मेनी फिजिकल सिम्टम कम इन द विड्रॉल. टॉलरेंस मीन्स कभी कभी क्या होता है कि अगर हम इसलिए नहीं छोड़ पाते क्योंकि हमें उसकी इतनी आदत हो जाती है कि हम बार बार उसको इसलिए लेते हैं. वी वॉन्ट द सेम इफेक्ट अगेन एंड अगेन. सो दैट इज नोन एज टॉलरेंस. हम एक ही अफेक्ट, जैसे हमने एक बार सब्सटेंस लिया और हमें बहुत अच्छा लगा,
We feel very euphoric. We feel very pleasant. So we want the same effect again and again. So in order to want the same effect again and again, what we do? We take that particular substance again. क्योंकि हमें जो लाइक फीलिंग फर्स्ट में आई, सो जो फीलिंग हमें फर्स्ट में आई उसी वजह से हम वो सब्सटेंस बार बार लेते हैं, क्योंकि हमें वही सेम फीलिंग फिर से फील करनी है. सो बेसिकली वी टेक दैट सब्सटेंस अगेन एंड अगेन. सो दैट इज अ टॉलरेंस सिम्टम. सो दीज आर द सिम्टम्स विच कम अंडर द सब्सटेंस डिपेंडेंट. Substance abuse is a case when you are who totally become addictive of that particular substance. So that is substance abuse. Now there are different kind of substance abuse have came, like alcohol, heroin. Okay, tobacco. So these are some of the substances which are discussed in your NCERT book. Alcohol, substance abuse and dependence, heroin, tobacco. Okay, these are the things which are already discussed very well in your NCERT. So here we completed our topic in a very well manner. So in this way, this chapter is also completed. The revision of this chapter is also done with the completion of all the disorder. So I just suggest you to do the revision. So now we will start the next chapter, the chapter 5, which is the therapy chapter. Now in this chapter you learn what are the therapies. Okay, so thank you for listening and watching to me.